माय डियर फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे हो, क्योंकि हम लोग तो अच्छे हैं। मगर हमारे शहर का हालत देखिए, कितना पानी पानी हो गया, पूरा पानी भर्ती हो गया। देखिए ये नदी पूरा फुल है, मतलब ये डेंजर लेवल से ऊपर है। और देखिए पूरा का पूरा जो शहर है, ये शहर नहीं बाबा, ये जैसे मतलब साइड का देखो, नदी पूरा का पूरा नदी भरा हुआ है। पूरा हम लोग ब्रिज के ऊपर से हम लोग कितना सब वीडियो एक साथ मिला के दे रहे हैं, तो आप लोगों को दिखाने के लिए देखो कि फुल हो गया नदी और शहर का पानी निकल नहीं रहा है। और शहर में भी ये सब पानी पूरा अंदर जाके पूरा शहर भी पानी पानी है। ये मैं नदी में जाके, ये नदी का पानी है, देखो कितना पानी है यार। आप लोग मेरे पूरा वीडियो देखिए प्लीज़, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और फ्रेंड्स आप लोग सपोर्ट करते रहिए मुझको। और फ्रेंड्स आप लोग पूरा वीडियो देखिए तो आप लोगों को पता चल जाएगा कैसे पानी है हमारे शहर में। तो फ्रेंड्स देखिए पूरा का पूरा पुल के नीचे पूरा लग रहा है, ऐसे पानी है। अचानक आया, एक दिन में इतना पानी हो गया, लोगों का तो हालत ख़राब है। कोई घर से कुछ नहीं निकल पाया और वो बहुत सारे लोगों का नुकसान भी हो गया। तो फ्रेंड्स देखिए कैसे पहाड़ों से लकड़ी आ रहा है पानी पे। जहाँ तो पहाड़ तो बहुत दूर है यार, नदी तो वहाँ से आता है ना, हर नदी जहाँ भी नदी है तो ये तो पहाड़ से आता है पानी। तो ये उधर बारिश ज़्यादा हो रहा होगा पहाड़ में, और पानी हो गया हमारे शहर में। तो पूरा हमारा शहर, अब बात कर दूसरा शहर में भी ऐसे हो रहा है, पूरा का पूरा जैसे पानी हो गया। और फ्रेंड्स आप लोग मेरे वीडियो को पूरा देखिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, लगातार मेरे वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत कीजिए, इंटर देखिए। और तो आप लोग देखते रहिए।